हाँ उसको भी पहचान रहे हैं। हाँ वही है यार जो बहुत साल पहले। आवाज आ रही क्या? नहीं बाहर तो नहीं है, हम तो अंदर हैं। नहीं नहीं बताओ कोई काम है? बताओ कोई काम यार। तुमको तो यार हम काम वापस किए थे कई बार, तुम यार कुछ करते नहीं थे। आओ हमारे यहाँ फ्रंट ऑफिस में बैठो। फ्रंट ऑफिस मतलब बाहर की ऑफिस में बैठना है तो बताओ।